राजभाषा पखवाड़ा पालन के शुभ अवसर पर आज हम सब यहाँ एकत्रित हुए हैं सेल आरएसपी के तरफ से प्रस्तुत करने जा रहे हैं एक सुंदर सा कार्यक्रम कविता कलियाँ। यहाँ उपस्थित सभी महानुभव कवियों को आरएसपी तथा मेरे तरफ से शुभ अभिनंदन और शुभकामनाएं। ओडिया हमारी राज्य की भाषा है, परंतु हिंदी राष्ट्र की भाषा है। हिंदी केवल राष्ट्र की भाषा नहीं बल्कि हमारी संवेदना है। हम सिर्फ बोलते नहीं बल्कि इससे अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं। हिंदी हमारी पहचान है, हमारे देश की पहचान है। मैं आज इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हुए अटल बिहारी वाजपेयी जी की 4 पंक्ति दोहराती हूँ। आओ फिर से दिया जलाए, आओ फिर से दिया जलाए, भरी दोपहरी में अंधियारा, सूरज परछाई से हारा, अंतरतम नाद निचोड़े, बुझी हुई बत्ती सुलगाए, आओ फिर से दिया जलाए, आओ फिर से दिया जलाए। ना कोई हिंदू, ना कोई मुस्लिम, ना कोई सिख, ना ईसाई, जो है रब्बा ओ है अल्लाह, जो भगवान ईश्वर ओही। दोस्ताना इतना बरकरार रखो कि मजहब बीच में ना आए, दोस्ताना इतना बरकरार रखो कि मजहब बीच में ना आए। कभी तुम उससे मंदिर तक छोड़ दे, वो तुम्हें मस्जिद छोड़ाए कभी। इसी भावनाओं के ऊपर चोट करती है ये कविता मानव की चाहत। और कवि मंगल सिंह, मैं मंच को मंगल सिंह जी को आमंत्रण करना चाहूँगी। कविता मानव की चाहत। मानव की चाहत है वतन मेरी मातृभूमि, तुझे सलाम करूं या तेरी जयगान करूं, तेरी शुक्रिया अदा करूं या तुझे प्रणाम करूं, या फिर तुझे करूं जय जोहार। कैसी उलझन है ये ज़िंदगी की सफ़र में, कुछ समझ में ना आए। हाय हाय हाय। सलाम करने से मुसलमान कहलाऊँ मैं, जयगान करने से ईसाई, प्रणाम करने से हिंदू कहलाऊँ मैं, जय जोहार करने से आदिवासी। है वतन मेरी मातृभूमि, तुझे इंसानियत की कसम, मुझे सिर्फ इंसान बनने की मंजूरी दीजिए, मुझे मेरा बचपन लौटा दीजिए, जिसमें हो इंसानियत ही इंसानियत, ना सिर्फ मजहब की शिकायत, जिसमें नहीं हो भेदभाव की खिड़की, नहीं हो ऊंच नीच की दीवारें, नहीं हो खून खराब की ज़रूरत। है वतन मेरी मातृभूमि, तुझे इंसानियत की कसम, मुझे सिर्फ इंसान बनने की आशीर्वाद दीजिए, इंसानों की सेवा करने का अवसर दीजिए। दर्द को मिटा सकूं दवाई बन के, भूख को मिटा सकूं प्रसाद बन के, प्यास बुझा सकूं प्यासा इंसानों के अमृत जल बन के, सबके लाज दूर कर सकूं सुकून कपड़ा बन के। है वतन मेरी मातृभूमि, तुझे इंसानियत की कसम, तेरे पूजन करूं सारे जीवन भर, आँच ना आने दूं तेरे बदन पर, शीश ऊंचा रखूं तेरी सारे जहां पर। है वतन मेरी मातृभूमि, तुझे इंसानियत की कसम, तुझे कोटि कोटि मेरी बचपना नमन, तुझे कोटि कोटि मेरा बचपना नमन, तुझे कोटि कोटि मेरा बचपना नमन। धन्यवाद। बहुत सुंदर अपनी भावना को कविता के माध्यम से प्रकाश किए कवि मंगल सिंह जी ने। श्रमिक भाई रे श्रमिक भाई, खरा बरसा को खातिर नहीं, नीति सहु आमे कारखाना धुआं फर्नेस ताती, नजर न थाए धूसरित देह पोशाक प्रति, इस्पात सहित सुनार भारत गढ़िबु आमे, जय जयकार करिब जगत आमरी नामे। आम देहे बहे भाईचारार से दिव्य महक, भिन्न देह आम जाति किंतु एक सेल श्रमिक, भिन्न देह आम जाति किंतु एक सेल श्रमिक। तेबे चलंतु शुणिबा एई भली एक कविता जार शीर्षक जाति आम सेल श्रमिक। आवृत्ति करिवे कवि निर्मल चंद्र दास। जाति आम सेल श्रमिक, कारखाना आम देवालयटीए, श्रम ही आमर पूजा, सेल आमर परिवार अटे, उड़ाइबा तार ध्वजा। हिंदू मुस्लिम जैन नुहे आमे ईसाई सिख, गोटे मालार मोती आमे सबू,
जाति आम सेल श्रमिक जाति आम सेल श्रमिक जाति धर्म वर्ण भिन्न नुहे आम सभिए श्रमिक भाई वीर परी आमे काम करी जीवा हाथ धरा धरी होई खरा बरसा ओ शीत काकर को डरू नाहु आमे केही गरम ताती ओ कारखाना धुआं सबु किछि जाऊ सही हाथ को हाथ रे छंदी देई आमे कार्ये जेबे जाऊ माती तरलाई देऊ कठिन पथर गढ़ू लुहा जाति जाति कोटिए हाथर गोटिए लक्ष्य गढ़िबु सुनार भारत इस्पात एपरी तैयारी करिबु चकित होइब जगत बंध बाड़ ठारू आईएनएस विक्रांत हेउ अबा चंद्रायन घर छात ठारू स्टाच्यू ऑफ यूनिटी सबुठी आमर चिन्ह सबुठी आमर चिन्ह सहर करिछु सबुज सुंदर वृक्ष राजी रे भरा स्मार्ट सिटी आम हसी उठू अच्छी प्रशंसा दुनिया सारा एकता आमर अतुट रहिब सभिंकर सहयोगे दुख दुर्दशा रे ठिया होई जीवा श्रमिकर सहभागे श्रमिक मंगल सेल र मुनाफा हेउ आम अभिप्राय गोटिए स्वर रे सभिए गाइबा जय सेल र जय जय सेल र जय जय सेल र जय धन्यवाद जय सेल र जय बहुत सुंदर कवि निर्मल चंद्र दास को अंतरରୁ धन्यवाद। मैं जला हुआ राख नहीं अमरदीप हूँ मैं जला हुआ राख नहीं अमरदीप हूँ जो मिट गया वतन पर मैं वो शहीद हूँ रखकर बटुए में तस्वीर वो बॉर्डर पे पहरा दिए जाता है देश के खातिर वो अपनों से मिलने को तरस जाता है। चलिए वही देश की निर्माण के ऊपर सुनते हैं एक सुंदर सा कविता देश निर्माण कवि संतोष कुमार पंडा। मेहनत से मिलती है मंजिल मेहनत करो जवान हमें मिलजुल कर करना है देश का नवनिर्माण मेहनत से मिलती है मंजिल मेहनत करो जवान हमें मिलजुल कर करना है देश का नवनिर्माण कांटों के मुख मुड़ जाते हैं राही के पग छूकर कांटों के मुख मुड़ जाते हैं राही के पग छूकर कर्मवीर के शब्दकोश में लिखी नहीं थकान मेहनत से मिलती है मंजिल मेहनत करो जवान लौ लेकर पुरुषार्थ की बढ़ जा अंधेरों से आगे रोक नहीं पाएंगे तेरी राहें ये तूफान मेहनत से मिलती है मंजिल मेहनत करो जवान अन्न धन के भंडार भरे ही धरती के कण कण में अन्न धन के भंडार भरे ही धरती के कण कण में हरियाली खेतों में लहरे भरे भरे खलिहान मेहनत से मिलती है मंजिल मेहनत करो जवान बढ़ते कदमों की निष्कामी शक्ति और गति को बढ़ते कदमों की निष्कामी शक्ति और गति को खुद ही रास्ता दे देते हैं सागर और चट्टान मेहनत से मिलती है मंजिल मेहनत करो जवान तकदीरों की जंजीरें हम तोड़ेंगे तदबीरों से तकदीरों की जंजीरें हम तोड़ेंगे तदबीरों से अपनी किस्मत खुद लिखना है मेहनत कश इंसान मेहनत से मिलती है मंजिल मेहनत करो जवान हमें मिलजुल कर करना है देश का नवनिर्माण धन्यवाद। मिलजुल कर हमें करना है देश की नवनिर्माण। धन्यवाद कवि संतोष कुमार पंडा बहुत सुंदर कविता। जाग्रत हेले जनता समेत सरकार प्रशासन सफल होइब स्वास्थ्य हेउबा स्वच्छता अभियान स्वच्छता मंत्र फुंकी जगते
बढ़ीजा आमे आगे सुस्थ सतेज रहिबा सभिए आपणार अनुरागे सुस्थ सतेज रहिबा सभिए आपणार अनुरागे। तेबे चलंतु ना शुणिबा सेई भली गोटिए स्वच्छता भित्तिक कविता स्वच्छता मंत्र जहाकू पाठ करिवे कवि दीपक कुमार दे। स्वच्छता मंत्र। बंची रहिबाकू केही जदि कहे कौन बाछुच बाछ। बंची रहिबाकू केही जदि कहे कौन बाछुच बाछ। प्रथमरे मुझे स्वच्छ को बाछिबी। प्रथमरे मुझे स्वच्छ को बाछिबी। आउ सबु कथा जे पछ। आउ सबु कथा जे पछ। आग जदि मु स्वच्छ करी देबी मो निज परिवेश। आपे आपे गाँ स्वच्छ हेई जीव। स्वच्छ हेई जीव मो देश। देशवासी मोर शपथ नियंती देश को करिबे स्वच्छ। स्वच्छ ए देश रे केमिति रहिबो मो भली गोटिए म्लेच्छ। सबु जानी शुणी आजि काई मुझे। सबु जानी शुणी आजि मु अजणा मो हाते मो भविष्यत। आउ सबु कथा जे पछ। ओ आउ सबु कथा जे पछ। जानी गलिणी मु स्वच्छ रहिबाटा मो पाई मो देश भक्ति। स्वच्छ रहिले मु निरोग रहिबी। स्वच्छता हेबो मो शक्ति। पाठ पढ़ा बेले सफेई श्रेणी रे सते केते मुठ की थिली। एबे मु जानुछि सफेईटा सबु रोगर औषध बोली। माँ माटी ठारू पाणीय पवन परिवेश जेबे न रखिब सफा पर पीढ़ी देबे नि क्षमा। दोष देबे हेई जे खपा। दोष देबे हेई जे खपा। खूब सुंदर स्वच्छता भित्तिक कविता पाठ कले कवि दीपक कुमार दे। अशेष धन्यवाद कवि को। पैदाइश से पहले हम पेट में इसे दफनाते हैं। पैदाइश से पहले हम पेट में इसे दफनाते हैं। उसी पेट के लिए फिर कोठे पर बिठाते हैं। चंद रुपयों की खातिर हम बेचते हैं लक्ष्मी। हर कुचे हर मोड़ पर ये होती है जख्मी। हर कुचे हर मोड़ पर ये होती है जख्मी। हाँ, यही है हमारी बेटी। लोग कहते हैं बेटियों का कोई घर नहीं होता। बेवकूफ़ है ये लोग। बेवकूफ़ है ये लोग, क्योंकि बेटियों के बिना कोई घर ही नहीं होता। तो चलिए सुनते हैं कविता बेटी, जिसको पढ़ने जा रहे हैं कवि पीताम्बर सतपथी। आइए कवि पीताम्बर सतपथी, स्वागत करते हैं आपका। नमस्कार। ये कविता बेटी सभी बेटियों को समर्पित है। मेरी मुन्नी कब बड़ी हो गई ये तो मुझे मालूम न था। मेरी कमर अब झुक गई पर कद तो उसका बढ़ गया। साथ साथ चल रही तो थी पर फासला अब लंबा हो गया। चलती थी मेरी उंगली थामकर पर अब वो मेरी लाठी बन गई। मेरी मुन्नी कब बड़ी हो गई ये तो मुझे मालूम न था। उसकी तोतली बोली समझ आती तो थी मुझे, पर अब वो मेरे मन की भाषा पढ़ लेती है। मेरी कहानियाँ उसे भाती थी पर अब वो खुद शायर बन गई। मैंने उसे पापा की परी पुकारा पर वो तो पापा की सिरनी है।
मैंने उसे पापा की परी पुकारा, पर वो तो पापा की शेरनी है। मेरी मुन्नी कब बड़ी हो गई ये तो मुझे मालूम न था। कभी मैं उसकी ढाल बना था, पर अब वो मेरी कृपाण है। कभी मैं उसकी ढाल बना था, पर अब वो मेरी कृपाण है। जीत लेंगे हर वो लड़ाई, वो तो पापा की शान है। मेरी मुन्नी कब बड़ी हो गई वो तो मुझे मालूम न था। मेरी मुन्नी कब बड़ी हो गई वो तो मेरी जान है। मेरी मुन्नी कब बड़ी हो गई ये तो मुझे मालूम न था। धन्यवाद। कवि पीताम्बर सतपथी की मुन्नी अभी बड़ी होगी, तो मुन्नी से बाद हम चलते हैं एक ओडिया कविता के पास, जिसको पाठ करने जा रहे हैं इस शहर की अनर्गल कवि, एक्सप्रेस कवि। कवि के नाम में थोड़ा बाद में बोलूँगी। भल मंद सुख दुख सराग विराग भरा गछर आत्मकाहानी। भल मंद सुख दुख सराग विराग भरा गछर आत्मकाहानी। बड़ कायदारे अनुभवी बेस नियारा ढंगरे कवि कहिबे आमको बखाणी। तेबे चलंतु ना गछर आत्मकाहानी केमिति बखाणुछंती कवि, केउ कायदारे बखाणुछंती शुणिबा तांको मुहरु, सेई अनर्गल कवि कवि त्रिलोचन स्वाईंक मुहरु। आसंतु कवि त्रिलोचन स्वाई। समस्त मोर सारस्वत प्रणाम। मोर कवितार शीर्षक मु गछ कहूची बा गछ उबाच। मु पाइछि बैशाखर डह डह अनल आघात। मु शुणुछि श्रावणर रझ रझ बेसुरा संगीत। मु देखिछि माघर से देहथरा बाघुआ आगट। आउ जानिछि भी केमिति काढ़ी हुए हलाहल विषमधु चेनाय अमृत। एई तो सत कथा से सुखी संसार रे जे पथर पड़िले भी सही उक्ति को जीवनर महामंत्र करे, जहाँ मु पालिछि अक्षरे अक्षरे प्रति मुहूर्त। जीवन पथ तो भारी कष्ट, एमिति केते जे उठाणी थाए भी गढ़ाणी। जेमितिक मौसुमीर झिपिझिपि वर्षा, रिमझिम ताललय, बसंतर मृदु मलय, शरतर निर्मल आकाश, शीतर नरम स्पर्श मते उत्फुल्लित विहुलित करे। पक्षी मोर प्रिय मित्र, ता साथिरे बंचिछि बंचिबी, रहिछि रहिबी। आहा कि पवित्र बंधन सेई भाव दियानिया। ता मधुर काकली पी बही जाए आनंदाश्रु भिजी जाए मनर महिया। केवल कष्ट तो पाइनी आनंद भी लभिछि अनेक। विषपान करी जोग बले बांटिछि अमृत। हाथे मोर फलरस, डालरे मो फुलर महक। बखाणिले काले अधिक बखाणी बसिबी, जीभकु बा कि विश्वास। सेथिपाई केउ कालु मु नीरव। बाछिछि श्रेष्ठ जोगी पथ, रहिबाकु हेब मते चुपचाप मौन निर्वाक। धन्यवाद। कहूथिली ना से अनर्गल कवि, एक्सप्रेस कवि। सेइथिपाई तो बिना कागजरे भी पढ़ी पारंती खूब सुंदर भावे तांकर कविता। मंजिल की ओर बढ़ते हुए है ये कदम, मंजिल की ओर बढ़ते हुए ये कदम, न जाने क्यों ये पीछे भाग रहे हैं। पहले तूफानों के शोर से डरा नहीं, अब बहती हवा के मौन से कांप रहे हैं। सभी तूफान आपके जीवन को अस्त व्यस्त करने नहीं आते। सभी तूफान आपके जीवन में अस्त व्यस्त करने नहीं आते। कुछ आपका रास्ता साफ करने भी आते हैं। लेकिन ये तूफान हिमांशु कुमार की ज़िंदगी में क्यों आए हैं, चलिए उनसे ही सुनते हैं। कविता जिंदगी की तूफान, कवि हिमांशु कुमार। तो मंच अभी आपका। मेरी कविता का शीर्षक जिंदगी की तूफान। सोचता हूँ अश्क को रोक रखूँ, सोचता हूँ अश्क को रोक रखूँ, पलकों से न गिरने दूँ। अतीत की वो झिलमिलाती यादें, जिनके झरोखों में बैठे होठों की मुस्कान, जिंदगी के कोरे पन्नों पर सिमटने दूँ। सोचता हूँ अश्क को रोक रखूँ, पलकों से न गिरने दूँ। बंधा हूँ बंधन में अपनों के, तोड़ना चाहूँ खुद टूट जाता हूँ। बंधा हूँ बंधन में अपनों के, तोड़ना चाहूँ खुद टूट जाता हूँ। चलते चलते ठोकर खाने की आदत है, गिरता हूँ उठता हूँ,
एक पल रुक जाता हूँ मंजिल पाने से पहले, आज एक कहानी ज़िंदगी को लिखने दूँ। सोचता हूँ अश्क को रोक रखूँ, पलकों से न गिरने दूँ। कश्तियों को हौसलों की ज़रूरत क्या, कश्तियों को हौसलों की ज़रूरत क्या, तूफ़ानों से बचकर चलना आता है। ज़िंदगी भी एक तूफ़ान है माना मैंने, बचा लो कश्तियाँ इस ज़िंदगी की तूफ़ान से, क्या आंसुओं को पार जाकर सिसकने दूँ। सोचता हूँ अश्क को रोक रखूँ, पलकों से न गिरने दूँ। मुरझाती फूलों की तरह है ज़िंदगी, मुरझाती फूलों की तरह है ज़िंदगी, इसे दोबारा खिलने दो, रोको न इसे, कुछ हौसला दो। फूल है ज़िंदगी या ज़िंदगी का नाम दूँ, तू ही बता किस तरह इसे मिटने दूँ। सोचता हूँ अश्क को रोक रखूँ, पलकों से न गिरने दूँ। धन्यवाद। अश्क को रोक रखूं, पलकों से ना गिरने दूं। धन्यवाद कवि हिमांशु कुमार, बहुत सुंदर कविता के लिए। इस्पात कारखानार शक्त इस्पात भितरे भी अनुभवी हुए कोमल लुहार नरम परस, जाति धर्म वर्ण निर्विशेषरे सबुरी भितरे बारी हुए भाईचारार निबिड़ आश्लेष। कारखाना जीवन रे श्रमिक को केवल गोटिए स्वप्न अहरह आक्तामाक्ता करे, ताहा हेला उत्पादन वृद्धि। एही भावना को नहीं कवि लिखिछंती कविता कारखाना रे जीवन। चलंतु शुणिबा कविंक मुहरु कवि केदारनाथ हुई। समस्तंको नमस्कार। कारखानार जीवन, कारखानार जीवन उत्पादन एठी सपन, भाईचारे पालित हुए जातीय पर्व मान, यही बोधे कारखाना जीवन। धूड़ी धुआं निआर भवन, कला ग्रीस तेल अटे चंदन, सबको बड़ी श्रमिक एठी करई उत्पादन, यही बोधे कारखाना जीवन। सृजनात्मक ज्ञानर भंडार, उत्पादन बाना उड़े फर फर, पुलकित हुए सकल मन, बढ़िले एठी उत्पादन, यही बोधे कारखाना जीवन। परिश्रमर मिले पाउणा, केही न करती मन उणा, सुरक्षा गुणवत्तार हुए एठी जे कथोपकथन, यही बोधे कारखाना जीवन। कर्मवीर पुरस्कार, श्रमिकंकु ए उपहार, विभागर मुख्य एठी करती प्रदान, यही बोधे कारखाना जीवन। दुर्नीति हुए निवारण, प्रदूषण हुए निराकरण, लक्ष लक्ष वृक्ष कारखाना एठी करई रपण, यही बोधे कारखाना जीवन। कारखानार बंधन, सुख दुख एठी सपन, सुरक्षा नियम को पालन करी बढ़ाती एठी उत्पादन, यही बोधे कारखाना जीवन। चाली गले कहा जीवन, कांदी उठे समस्तंक मन, संस्कार पाई जानती समस्ते वेदव्यास स्थान, यही बोधे कारखाना जीवन। स्मृति रही जाए छाती तले, कांदु थाए से अति विकले, राम नाम सत्य कही शुभे करुण क्रंदन, यही बोधे कारखाना जीवन। सरी जाए चाकिरी जीवन, समापन हुए सबु सपन, हस कांद मान अभिमान सबु एठी हुए विसर्जन, यही बोधे कारखाना जीवन, यही बोधे कारखाना जीवन। हाँ, यह ही तो कारखाना जीवन। धन्यवाद कवि केदारनाथ हुई, खूब सुंदर कारखाना जीवन को प्रतिपादित करिछंती तांकर कविता माध्यम रे। हवा की सरसराहट, चिड़िया की चहचहाहट, हवा की सरसराहट, चिड़िया की चहचहाहट, समुद्र का शोर, जंगलों में नाचते मोर, इनका नहीं कोई मोल क्योंकि प्रकृति है अनमोल, इनका नहीं कोई मोल क्योंकि प्रकृति है अनमोल। कुदरत का करिश्मा है देखो, चारों तरफ हरियाली है, कुदरत का करिश्मा है देखो, चारों तरफ हरियाली है, हम इनको ही काटते और ये हमारी रखवाली है, और ये हमारी रखवाली है। ऐसे ही कुछ कविता हमको सुनाएंगे अभी कवि दीपक गर्ग, कविता हार रही हरियाली। मंच अभी आपका। हार रही हरियाली। सहम सा जाता हूँ मैं, ये विचार आते ही कभी, सहम सा जाता हूँ मैं, ये विचार आते ही कभी, कि जो कट रहा वह कोई वृक्ष है या वो कोई नसें हैं जीवन की, हो रही नादानी है या ये है कोई मजबूरी मानवता की, घोट रही हैं सांसें अपनी जो वो भी अपने हाथों से ही, पाखंड नहीं तो ये क्या है,
दुनिया के ठेकेदारों का, दौड़ रहे हैं जो पाने को हरियाली, पर मोल नहीं रहा हरियाली का। प्रारंभ हो चला प्रखंड है ये, पल पल घुटते भविष्य का। संरक्षक ही जब भक्षक बने तो और क्या होगा इस सृष्टि का। संरक्षक ही जब भक्षक बने तो और क्या होगा इस सृष्टि का। उन्नति की खोज में जिंदगी की जड़ें जो हम काट चले हैं, उन्नति की खोज में जिंदगी की जड़ें जो हम काट चले हैं, आभास भी क्या हमको है, कब्र अपनी ही हम खोज चले हैं। क्षमा करे भी तो करे कैसे, आने वाला जो कल है हमारा। बर्बरता की निशानी हमारी, ये बंजर विरासत जो हम छोड़ चले हैं। वैसे कहते हैं होती है शुरुआत महान कार्यों की छोटे कदमों से ही। कहते हैं होती है शुरुआत महान कार्यों की छोटे कदमों से ही। हर कोई सींचे एक पौधा भी तो आ सकती है क्रांति नई। ले जिम्मेदारी अब बढ़ चले हम, है समय की पुकार यही। हरे रंग से रंगनी है धरती, खिलखिला सके ताकि फिर से प्रकृति, खिलखिला सके ताकि फिर से प्रकृति। हार रही हरियाली, खूब सुंदर कविता। धन्यवाद कवि दीपक गर्ग। पछघुंचा नाही केबे वीरर जातके, लक्ष्य स्थिर जदि आमे करिबा प्रत्येके। पछघुंचा नाही केबे वीरर जातके, लक्ष्य स्थिर जदि आमे करिबा प्रत्येके। लंघी जीवा गिरिनग समुद्र सकाळ, अपेक्षिछि देख एक सुंदर सकाळ, अपेक्षिछि देख एक सुंदर सकाळ। स्थिर चित्ते चाल सर्वे करिबा प्रस्तुति, भेदिबा लक्ष्य को निश्चय नहेब विच्युति। तेबे कहार लक्ष्य विच्युति हेउनी, चलंतु शुणिबा तांकरी मुहरु कविता प्रस्तुति माध्यम रे। कवि विजय कुमार सेनापति, मंच एबे आपणकर। समस्त को सारस्वत नमस्कार। कवितार शीर्षक प्रस्तुति जीतिबार। किछि गोटे करिबार इच्छा, करि पारिबार मनोवांछा। सफल कि विफलता डर, नरखि जे हेबाकु तयार। सहज कि असहज थाउ, लंघि जिबा पराक्रम हेउ। दरकार केवल प्रस्तुति, दरकार केवल प्रस्तुति। देह मन आत्मार संगति। लक्ष्य रहु माछर आखिरे, प्रतिबिंब तीक्ष्ण तीरधारे। पारिबार संदेह न रहु, आस्फालन मनरे न थाउ। पांचाळीर बांछा दूर नुह, पथभ्रष्ट कदच न हुओ। दरकार अर्जुनर मति, देह मन आत्मार संगति। आखि आउ बंधुकर माछी, आखि आउ बंधुकर माछी। जदि देख एकधारे अछि, दंभ आउ साहसर कांध। जदि केबे नहुगुळे बंध, पाद जदि खंब परि पोता। विपक्षर हारिवाटा पक्का। दरकार केवल प्रस्तुति, देह मन आत्मार संगति। आत्मबल परखिब आस, जीतिबार अदम्य प्रयास। आत्मबल परखिब आस, जीतिबार अदम्य प्रयास। निंदा किबा अपवाद डर, विफलता मनु दूर कर। असंभव किछि नुह एठी, दरकार केवल प्रस्तुति। दरकार प्रस्तुति केवल, धैर्य धर धैर्य धर होइबा सफल। धैर्य धर होइबा सफल। धन्यवाद। खूब सुंदर भावे आगे जाइछंती कवि प्रस्तुति पथरे। तेबे चलंतु देखिबा नुआ सकाळ तांकु अपेक्षिछि कि नाही। धन्यवाद कवि विजय सेनापति। हर बुरे दिन के बाद एक नया सवेरा आता है। हर बुरे दिन के बाद एक नया सवेरा आता है। घबरा मत ये दिल, मिल जाएगा जो तू चाहता है। बस हिम्मत करके चलता चला चल तू, बस हिम्मत करके चलता चला चल तू। अपने कदम हमेशा आगे बढ़ाओ, किनारा जरूर मिलेगा। अपना कदम हमेशा आगे बढ़ाओ, किनारा जरूर मिलेगा। अंधेरी रातों से लड़ो तुम, ना घबराओ। नया सवेरा जरूर आएगा, नया सवेरा जरूर आएगा। चलिए सुनते हैं कविता नया सवेरा, कवि रोहित रंजन।
नमस्कार, मेरा नाम है रोहित रंजन। मेरी कविता का शीर्षक है नया सवेरा। हर दिन है एक नया सवेरा, कल क्या था अपना क्या था तेरा। आज हासिल कर एक नई मंजिल, ढूंढ अपना कोई नया बसेरा। सावन घिर घिर जो ये है आया, जाने कितने आंसू के बादल है लाया। सावन घिर घिर जो ये है आया, जाने कितने आंसू के बादल है लाया। क्यों हमारी आंखें यूं हैं नम, जाने हमने क्यों सहे हैं इतने गम। फिर मुस्कुराएगी रोशनी हम पे, फिर मुस्कुराएगी रोशनी हम पे, फिर मुस्कुराएंगे हम जब बरस के छलकेगा काले बादल से शबनम। काले बादल या तो बरस जाएंगे या समय के हवा की झोंकों के संग वो छट जाएंगे। ये भी ना हुआ तो उन बादलों को चीर के आगे निकल जाएंगे हम, क्योंकि बादलों से आगे आसमानों के पार सिर्फ रोशनी में है तेरी मंजिल तेरा डेरा। आज फिर होगा एक नया सवेरा। धन्यवाद। कवि रोहित रंजन हमारे लिए ला दिए एक नया सवेरा। तो चलिए साथ मिलकर जीवन पथ पर बढ़ते हैं। संघर्ष से भरा ए जीवन आम, यात्रा नुहे सहज। एंतुड़ीरु जुई जाबत जातना, केते कंटा केते बोझ। संघर्ष से भरा ए जीवन आम, यात्रा नुहे सहज। एंतुड़ीरु जुई जाबत जातना, केते कंटा केते बोझ। तथापि कुशले बंचिबा सकले, करिबा कठिन पण। दुर्गम पथ करी कुसुमित, जी जीवा प्रतिक्षण, जी जीवा प्रतिक्षण। तेबे चलंतु ना सेई कंटा झंटा पथ को कुसुमित करी आगे बढ़ी जीवा जीवन यात्रा रे। आसंतु शुणिबा कविता जीवन यात्रा, कवि त्रिपति नारायण मिश्र। समस्त को नमस्कार। मोर कवितार शीर्षक जीवन यात्रा। जीवन यात्राटा बड़ अद्भुत विधान। जीवन यात्राटा बड़ अद्भुत विधान। आशा और आशंकार संपूर्ण जीवन। विशाल रास्ता तो निश्चय हेब अतिक्रम, प्रतारक गति किंतु सृष्टि करे भ्रम। प्रति मुहूर्तरे पुणी अस्थिर भावना, अगणित पदचिह्न बढ़ाए कामना। जीवन यात्रार पुणी अगणित प्रश्न, मानव पक्ष उत्तर सते बा स्वप्न। रास्ताटी गहली एवं विपदरे पूर्ण, मानव भल व खराप तथापि विसर्ण। प्रतिक्षण बंद खोला अनेक अध्याय, प्रहेलिकारे मानव करेना स्वाध्याय। प्रतिक्षण बंद खोला अनेक अध्याय, प्रहेलिकारे मानव करेना स्वाध्याय। खोला अध्यायटी पाई अनेक उत्सव, शोक संतप्त अध्याय हो जाए सब। तथापि तो गतिशील जीवनर यात्रा, तथापि तो गतिशील जीवनर यात्रा। अहरह बढ़ी चले लोभ मोह मात्रा। किए लंबा किए गेड़ा, कला अबा गोरा। किए आह्लादित किए विषादरे भरा। किए लंबा किए गेड़ा, कला अबा गोरा। किए आह्लादित किए विषादरे भरा। धनी व गरीब पुणी कि सकारात्मक, दुर्बल भावना पाई से नकारात्मक। स्तरीभूत जीवने बड़ हुए जे मनीष, जोग व विजोग स्थिर करई आयुष। स्तरीभूत जीवने बड़ हुए जे मनीष, जोग व विजोग स्थिर करई आयुष। अंका बंका रास्ता पुणी संघर्ष प्रबल, कारण को प्रत्याख्यान करे जे सबल। अंका बंका रास्ता पुणी संघर्ष प्रबल, कारण को प्रत्याख्यान करे जे सबल। अंतिम यात्रा सभिंक भाग्य निर्धारित, राजा रंक अबा प्रतारक प्रतारित। अंतिम यात्रा सभिंक भाग्य निर्धारित, राजा रंक अबा प्रतारक प्रतारित। सेठी संघर्ष शेष आरंभ विश्राम। सेठी संघर्ष शेष आरंभ विश्राम। स्रष्टांको सम्मान कले शांति अविराम। दया क्षमा प्रेम हेले यात्रा अभियान, विधातांको उपहार सफल जीवन। दया क्षमा प्रेम हेले यात्रा अभियान, विधातांको उपहार सफल जीवन। धन्यवाद। दुर्गम पथ लंघी सुगम पथर यात्रा,
देखाई दे गले कवि त्रिपति नारायण मिश्र। धन्यवाद कवि। सुंदर धरा सबुजिमा घेरा शुद्ध पवन पाणी गिरी पर्वत आहा कि शोभित तारा आकाशर राणी छोटम गाँटी पुण्य तामाटी मथारे सूरज मणि चहला पानी रे झलसे ता रूप मन नेउथाए किणी। चलंतु ना गोटे सेई भलिया माटीर कविता ए धरार निच्छक कविता शुणिबा कवि पी.आर. त्रिपाठी ठारू, जार शीर्षक आहा कि सुंदर पुण्य सेई धरा। कवितार शीर्षक आहा कि सुंदर पुण्य से धरा। आहा कि सुंदर पुण्य से धरा पहाड़ बनानी नदी नद घेरा सुगंध छुटई माटीरू जହାର धन्य से भूई षष्ठांग सृष्टिर मुखे भुखे मुसे नामटी जହାର आशा आकाशर उज्ज्वल नक्षत्र चारा। आहा कि सुंदर पुण्य से धारा आशा आकाशर उज्ज्वल नक्षत्र तारा। सौंदर्य भितरे छवि ऐश्वर्यर कल्पना भितरे दृश्य परिकल्पनार सम्मान भितरे भाषा स्वाभिमानर समृद्धि भितरे चिंता विकासर सुगम सुपथ देखाउथिबा धन्य से भूमि षष्ठांग सृष्टिर मुखे भूषे भूषे नामटी जହାର आशा आकाशर उज्ज्वल नक्षत्र तारा। आहा कि सुंदर पुण्य से धारा आशा आकाशर उज्ज्वल नक्षत्र तारा। आत्मा भितरे श्रद्धा आंतरिकतार सुख भितरे दान स्वच्छंदार अनेक भितरे मंत्र एकतार विभिन्नता भितरे रक्षा संस्कृतिर गुरुत्व परिप्रकाश करुवा धन्य से भूमि षष्ठांग सृष्टिर मुखे मुखे भाषे नामटे जହାର आशा आकाशर उज्ज्वल नक्षत्र तारा। आहा कि सुंदर पुण्य से धारा आशा आकाशर उज्ज्वल नक्षत्र तारा। अमृत रूपरे नदी जार धारा प्रकृति रूपरे वृक्षराजी जार तपस्वी रूपरे महर्षि जार गौरव रूपरे शिल्प जार बक्षे विराजित टेकी निज शिर कोले धरिचंती शांति जହାର सुगंध शीतल कोमल समीर सदा बसंत जा बहे निरंतर जही आनंदे बरस सारा सेई मोर आउर केला सेई मोर आउर केला पुण्य ए भूमि षष्ठांग सृष्टिर मुखे मुखे भाषे नामटी जହାର आशा आकाशर उज्ज्वल नक्षत्र तारा। एई मोर आउर केला एई मोर आउर केला आशा आकाशर उज्ज्वल नक्षत्र तारा। एई मोर आउर केला एई मोर आउर केला। धन्यवाद। खूब सुंदर माटीर निच्छक कथा आवृत्ति कले तांक कविता माध्यम रे कवि पी.आर. त्रिपाठी। धन्यवाद कवि। मिटा के अपनी हवस की आग खून से लिपटा छोड़ गए प्यार से सिंची गई मैं मासूमियत की कली रौंद कर तुम तो चले गए देगे ये काली याद जीवन के हर भरोसे का विनाश कर जलती रहेगी ये नफरत की आग हर जख्मों को बर्दाश्त कर। लहू नहीं ये आग है जो तेरे दिल में मेरे मन में जलती रही विराग है। लहू नहीं ये आग है जो तेरे दिल में मेरे मन में जल रही विराग है। चलिए सुनते हैं कविता लहू नहीं ये आग है कवि कविता बिशोई से। सबको मेरा नमस्कार। मेरी कविता का शीर्षक है लहू नहीं ये आग है। प्रस्तुत करती हूँ मैं। लहू नहीं ये आग है जो तेरे दिल में मेरे मन में जल रही विराग है। ये वक्त की क्या कश्मकश है गुरूर मेरा तोड़ गई जो लाज मेरा छीन कर भी सांसों की भीख छोड़ गई। साथ मिला आंसुओं का जब जान लगा खाक है खुशियों का जो बसेरा था वहाँ पाया सिर्फ राख है। गुनगुनाती आंगन में सोती थी लिपट किताबों को पापा की परी थी मैं बचपन में सब चाहते थे नन्ही लाडों को। अब वो बचपन के खिलौनों से भी डर सा लगता है पुरानी यादों के साये में सिर्फ खौफ का पहरा रहता है। मैं तो एक बच्ची थी जिसे न अपने तन की समझ थी न घर में पल रही उस राक्षस की भनक थी। पर क्यों पर क्यों पर क्यों पर क्यों हुआ जो संग हुआ मेरे साथ ये अनर्थ हुआ। कभी जो मेरा अपना था वो अधर्मी पापी दुष्ट हुआ। अंदर से मैं तो टूट गई उसकी हवस जो मुझ पे बीत गई। हिम्मत जुटा तो सबने कहा लड़की तो हाथ से छूट गई। क्या ये गुनाह क्या ये गुनाह क्या ये गुनाह कि जब तन बना तो स्तन बना और लज्जा का परत बना।
वो तह को जब चीर के सपनों का आशियां बुना, तो कैंचियों से काट डाली रौंदी मेरी कल्पना। कसूर सिर्फ इतना था कि मेरा भी कोई सपना था। इच्छा की इमारत तो क्या, इजाज़त भी क्या, मुझको लड़की ही ना बनना था। ए आईना, तू ही मेरी सहेली है, मेरे अकेलेपन की जो तू पहेली है। पल भर में एहसास दिलाए मेरे आंसू, जिंदगी भर के लिए हम संग होकर भी अकेली है। लहू नहीं ये आग है जो तेरे दिल में मेरे मन में जल रही विराग है। धन्यवाद। लहू नहीं ये आग है जो तेरे दिल में मेरे मन में जल रही विराग है। अंत में एक दमदार कविता था कवि कविता बिशोई जी के। यहीं पर ख़त्म होता है हमारा कविता कलियाँ कार्यक्रम राजभाषा पखवाड़ा की अवसर पर। सभी को फिर से अभिनंदन और शुभकामना ज्ञापन करते हुए मैं सुस्मिता लेती हूँ विदाई। नमस्ते।